कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप का कहर जारी है। जहरीले कफ सिरप से 20 मासूम बच्चों की मौत के बाद पूरे प्रदेश में हड़कंप है। इस मामले में अब बड़ा एक्शन हुआ है। कफ सिरप बनाने वाली कंपनी का मालिक रंगनाथन गोविंदन पुलिस की गिरफ्त में है और बताया जा रहा है कि एमपी पुलिस की टीम चेन्नई पहुंचकर उसे हिरासत में ले चुकी है। रंगनाथन गोविंदन पर 20,000 रुपए का इनाम भी घोषित था। इस घटना के बाद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने सख्त रुख अपनाया है। उन्होंने मादक पदार्थों और नशे के रूप में इस्तेमाल होने वाले सिरप की बिक्री पर तुरंत कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने साफ कहा है कि ऐसी घटनाओं की रोकथाम के लिए पड़ोसी राज्यों से तालमेल बनाकर सख्त कार्रवाई की जाए। 20 मासूमों की मौत ने पूरे प्रदेश को झकझोर कर रख दिया है और सभी की निगाहें इस बात पर टिकी हैं कि ऐसी लापरवाही दोबारा ना हो। और अब इसके लिए सिस्टम कितना सतर्क रहेगा, यह भी बड़ा सवाल है। वहीं मेडिकल स्टोर्स पर कहां छापेमारी हुई है, वो भी आपको दिखाते हैं। तो सीधी शहडोल, भिंड और कटनी की ये 4 तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और पूरे प्रदेश में ही अभियान चल रहा है। मेडिकल स्टोर्स पर जाकर जो सिरप बैन है, क्या उनको तो मेडिकल स्टोर संचालक नहीं बेच रहे हैं, ये भी जांचा जा रहा है। इसके अलावा जो बच्चों के और सिरप हैं, उनके भी सैंपल लिए जा रहे हैं कि कहीं उनमें तो कोई ऐसा खतरनाक केमिकल नहीं है जो बच्चों के लिए हानिकारक हो। तो मौत का कफ सिरप, कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप में एमपी में 20 बच्चों की मौत हो गई। कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप मामले में बड़ा एक्शन अब देखने को मिला है। हिरासत में कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक कंपनी का मालिक एमपी पुलिस की हिरासत में है फिलहाल रंगनाथन गोविंदन, जिस पर एसआईटी की तरफ से 20,000 का इनाम घोषित किया गया था। कल ही एमपी पुलिस की टीम चेन्नई पहुंच गई थी। जगह जगह छापेमार कार्रवाई चल रही थी। सबसे पहले रंगनाथन गोविंदन के ठिकाने पर जब पहुंची टीम तो वो वहां से फरार हो चुका था। जहरीला सिरप और क्या क्या एक्शन सरकार की तरफ से लिया गया है, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने निर्देश दिए हैं। मादक पदार्थों की बिक्री पर कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं। नशे के रूप में उपयोग होने वाले सिरप पर भी रोक लगाई गई है, जिसमें कोरेक्स भी शामिल है और बेनेड्रिल भी है। कई लोग इसको इस्तेमाल करते हैं नशे के लिए, क्योंकि इसमें जो अल्कोहल की मात्रा है वो बहुत ज्यादा होती है। मुख्यमंत्री ने रोकथाम के सख्त निर्देश दिए हैं। पड़ोसी राज्यों से तालमेल बनाकर कार्रवाई के निर्देश सीएम डॉक्टर मोहन यादव की तरफ से दिए गए हैं। कुल मिलाकर सरकार इस मामले में सख्त नजर आ रही है। हमारे सहयोगी भोपाल से दीपक और रुपेश हमारे साथ छिंदवाड़ा से जुड़ गए हैं। दीपक, पहले मैं आपके पास आना चाहूंगी, और कब तक रंगनाथन को कोर्ट में पेश किया जाएगा, क्या अपडेट निकलकर सामने आ रही है और इसका बैकग्राउंड क्या है, यह भी बताइएगा। जी, बता दें कि रंगनाथन की यदि बात करते हैं तो 1990 में सबसे पहले इसने फार्मा कंपनी खोली थी और वह 2009 तक उस फार्मा कंपनी को उसने चलाया था। और 2009 में उसके जब कंपनी के उस समय सैंपल लिए गए थे तमिलनाडु सरकार की ओर से, तो फिर उसकी कंपनी को रिजेक्ट कर दिया गया था। उसमें कई गड़बड़ियाँ पाई गई थी और फिर उसने दूसरे नाम से 2011 में ये श्रीसंस कंपनी खोली और लगातार यह उसमें अलग अलग प्रोडक्ट का निर्माण कर रहा था, जिसमें इसने कोल्ड ये जो सिरप है इसका भी निर्माण किया और फिर इसमें जो जहरीला पदार्थ इसने मिलाया, उसके बाद मध्य प्रदेश में उसका असर देखने को मिला और 20 मासूम जिंदगियां काल के गाल में समा गई। हालांकि इसे अब गिरफ्तार कर लिया गया है और उसके बाद आज उसे ट्रांजिट रिमांड पर चेन्नई में कोर्ट में पेश किया जाएगा और उसके बाद फिर छिंदवाड़ा लाया जाएगा। और यहाँ पर यह देखना होगा कि कितने दिन की रिमांड छिंदवाड़ा पुलिस लेती है, एसआईटी लेती है। हो सकता है कि 7 दिनों के रिमांड ले, इससे पूछताछ की जाए, उसके बाद इस पूरे मामले में और भी खुलासा हो। जब से ये घटनाक्रम हुआ, ये स्वामीनाथन जो रंगनाथन है वो फरार चल रहा था और उसके बाद अलग अलग जगहों पर अपने
ठिकाने बदल रहा था और लगातार एमपी पुलिस उसके ठिकानों पर दबिश दे रही थी और आज सवेरे उसके पकड़ने में सफलता हासिल की है। अब उसको गिरफ्तार करके ट्रांजिट रिमांड पर छिंदवाड़ा लाया जाएगा, जहां उसकी रिमांड लेकर पूछताछ की जाएगी और फिर दर परत इस पूरे मामले में आगे उसके खुलासे सामने आएंगे कि आखिरकार वह कहां से पूरा प्रोडक्ट लाता था, कहां से इसने यह जो जहर है वो खरीदा था। बिल्कुल जहर ही है, क्योंकि दीपक एक्सपर्ट्स का कुछ मानना है कि जो सिरप है कोल्ड ड्रिफ्ट वो बच्चों के लिए हानिकारक इतनी ज्यादा है कि किसी अगर हाथी जैसे बड़े जानवर को भी वो सिरप दिया जाता तो उसका भी ब्रेन और किडनी फेल हो सकते थे। इतनी खतरनाक थी वो दवा, नहीं वो वाकई जहर ही था जो रंगनाथन बना रहा था। लेकिन किस मकसद से, ये जब जांच आगे बढ़ेगी तब पता चलेगा। रुपेश, आपके पास आते हुए, छिंदवाड़ा के परासिया के ही ज्यादातर वो बच्चे रहे जिनकी मौत हो गई और बेहद दुखद। सरकार पूरी तरह से साथ है, एक्शन लिया जा रहा है, का निर्देश मुख्यमंत्री की तरफ से दे दिए गए हैं। लेकिन अगर छिंदवाड़ा प्रशासन की वो चेन देखें जो इस सब के लिए जिम्मेदार है, उन पर किस तरह की कार्रवाई हो रही है? जी मनु, जो लोकल स्तर पर जो कार्रवाई होना चाहिए था उसमें पहली कार्रवाई कल देखने को मिली, जब छिंदवाड़ा के सिविल सर्जन डॉक्टर नरेश गुनाड़े को जो है पद से हटा दिया गया था। ये पहली कार्रवाई जो है स्थानीय लेवल पर देखने को मिली, क्योंकि इस पूरे मामले में स्थानीय लेवल पर भी बड़ी गलती हुई है। क्योंकि लगभग 2-2.5 महीने से ये पूरा कांड चल रहा था और प्रशासन को, स्थानीय प्रशासन को जो है भनक नहीं थी, क्योंकि प्रशासन का हर एक गांव में जो है अपना आदमी बैठा हुआ है, चाहे वो एएनएम कहें या आशा कार्यकर्ता कहें, इस तरह के हर गांव में जो है कर्मचारी है। अगर समय रहते ये सचेत हो जाते और मौतों का आंकड़ा सामने आता और जैसी मौत हुई थी और प्रशासन को इसकी जानकारी दी जाती, तो ये इतनी बड़ी संख्या में जो है बच्चों की मौत नहीं होती और कहीं ना कहीं इसे रोक लिया जाता, समय रहते रोक लिया जाता। लेकिन गलतियां तो है। फिलहाल इस ओर भी जो है प्रशासन पूरी जांच कर रहा है कि स्थानीय अधिकारी कर्मचारियों की किनकी इसमें गलती है। अभी जो आंकड़े सामने आए हैं वो औपचारिक रूप से 20 है, लेकिन जो चर्चाएं चल रही है वो 23 जो है बच्चों की मौत की चर्चाएं जो है वो आम है। लेकिन ये इसकी पुष्टि अभी प्रशासन ने नहीं की है। बताया जा रहा है कि 23 बच्चों की अभी तक मौत हो चुकी है, जिसमें बैतूल, छिंदवाड़ा और पांडुरना के बच्चे शामिल है। और ये वो बच्चे हैं जो 7 माह से लेकर के 8 वर्ष के उम्र के बच्चे हैं जिनने कोल्ड ड्रिंक सिरप पिया था और जिनकी किडनी फेल हुई थी और उनकी मौत हुई है। प्रशासन लगातार इस मामले में जो कार्रवाई कर रहा है। और एक बड़ी जो कल इनपुट निकल के सामने आया था कि डॉक्टर ने जमानत याचिका छिंदवाड़ा कोर्ट में लगाई थी, वो भी खारिज हो गई है। डॉक्टर प्रवीण सोनी को जो है बिल्कुल, और अब इस मामले में ऐसी कार्रवाई की जरूरत है कि इस तरह की लापरवाही आगे नहीं होनी चाहिए। यही कोशिश मोहन सरकार की भी है। दीपक, आपका भी शुक्रिया और रुपेश, आपका भी शुक्रिया।